तो आज बैठे बैठे हमने प्लान किया कि हम आज डिनर में बनाएंगे पनीर टिक्का सबवे। जी हाँ, तो एक छोटी सी स्माइल और बड़ी सी लिस्ट लेकर हम पहुँचे सुपरमार्केट और जल्दी जल्दी ये सारा सामान ले आए। ब्रेड्स, मेयो और कोल्ड ड्रिंक, वो तो मैंडेटरी है। सो द प्रोसेस ऑफ मेकिंग दिस डिश इज़ टू लॉन्ग. Firstly, we are preparing paneer tikka. We chopped our onions into small bulbs and green capsicum too. Mark my words, this dish is full of spices. Hence here I have lined them all. Took me 10 minutes. सबवे में लेयरिंग के लिए मम्मी से कटवाए टमाटर, प्याज, खीरा और गोभी. Yes, cabbage, not lettuce. These are boiled golden corns. इसके बाद मैंने दही के बेस में मैरिनेट बना के पनीर पर कोट किया, कैप्सिकम को बॉईल किया थोड़ा सॉफ्ट रखने के लिए, और फिर हमने पैन पर पनीर के एक एक पीस को रख के दोनों साइड से कुक किया. देन आई ऑल्सो टॉस्ड माई मैरिनेटेड अनियंस एंड कैप्सिकम इन सम बटर. And this is what my kitchen looks like after all the preparation of Paneer Tikka Subway. Come back to see how I assemble my Subway in part 2.